हेलो फ्रेंड्स, आज आम जाना ये वीडियो रे वेंटिलेटर यूज कौन तार सेटिंग कौन कौन थाए ऑन ऑफ हुए तार केतेटा मोड रुहे यही सब जिनस आम जाना ठीक अच्छे। आपड़ जदि चैनल को मोर सब्सक्राइब करना प्लीज सब्सक्राइब करनियंतु। ये जो स्विचटा अच्छी ताकू प्रेस करके रखिले 4-5 सेकेंड से ऑन हम ठीक अच्छे। देखो ऑन हो गला। एबे आपन को जदि वीडियोटा भल लगे प्लीज गोटे लाइक करेंगे। आबे जाए आप चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज सब्सक्राइब करदे। यहाँ हूँ तार डिस्प्ले देखो एबे ऑन हो जाइए। ये जो पाइप दीटा लगी गोटे थी एयार बाहर गोटे थी एयार आसब ठीक अच्छे। यही पाइप रे आसिक यहाँ मुहर लगे ये पाइपटा इंटुबेट करले सेटा लगे पार्टी रे सेटा दिया हुए ठीक अच्छे। एबे आम जानी नवा तार मोड कौन कौन रुहे सेटिंग रे देखिबा। देखो ये पीवीसी मोड ये सब मोड लिखाई गोटे पर गोटे आप देखी नियंतु। एतिकी मोड ए रुहे ठीक अच्छे। लास्ट अच्छी O2 थेरापी माने ऑक्सीजन दिया हबो सेटा बिना तापर कन्फर्म को टच कले से स्टार्ट हबो ठीक अच्छे। अलार्म सेटिंग रे सब सेटिंग अच्छी तार जोटा आपन को सेटिंग करिवार अछि करिवे। स्टार्ट वेंटिलेटर कले से स्टार्ट हबो। मु एबे आउ थरे आपन को देखे दोची स्टार्ट करिकी कन्फर्म को दबेबे तापर एठी सब सेटिंग करेंगे जोटा जेतिक रखिबा तापर पुणी कन्फर्म तापर स्टार्ट वेंटिलेटर को स्टार्ट मारले स्टार्ट हो गला। एबे ठीक अच्छे। एबे वेंटिलेटर स्टार्ट हो गला। एबे चालुची एटा ठीक अच्छे। पुणी ताको जो बटन को टच कले से बंद हम ताको कन्फर्म टच करदेले तापर से ऑफ हो ठीक अच्छे। एटा स्क्रीन टच अच्छी आपण मैनुअली भी करि परिबे। एटा को बुलेले से बुलिबो देखंतु एबे एठी अच्छी से ऊपर तल को जीव। मुझे आपन को पछपटे देखे दूची ठीक अच्छे। ये जो अच्छी व्हाइट कलर पाइप से ऑक्सीजन यहाँ हूँ कंप्रेशन पाई सेटा ऑन कले कंप्रेशनटा ऑन हम ठीक अच्छे। तापर से स्विचटा को पुणी चापिकी रखिले 5 सेकेंड रखिले से बंद हो मिनिमम 5 सेकेंड ताकू प्रेस करके रखा पड़ो तापर बंद हो ठीक अच्छे। थैंक यू फॉर वाचिंग। आपड़ जदि एबे जाए मो चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज